नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल नतीजन ट्यूटर पर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी रिज़ल्ट से जुड़ी अपडेट के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल नतीजन ट्यूटर सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही दोस्तों, आप किसी भी अदर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे, एसएससी, यूपी ट्रिपल एससी, बैंकिंग, किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल नतीजन ट्यूटर सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है। जिन्होंने भी राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी का एग्ज़ाम दिया है और जो भी रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं, तो यहाँ पर रिज़ल्ट के लिए दोस्तों आपके गुड न्यूज़ है कि रिज़ल्ट जो है आपका विद इन 1 to 2 डेज़ आपको देखने को मिलने वाला है। और हो भी सकता और चांसेस ये भी हैं दोस्तों कि रिज़ल्ट आपका आज शाम को डिक्लेयर हो जाए, बिकॉज़ आपका जो रिज़ल्ट है बिल्कुल तैयार है, सिर्फ़ और सिर्फ उसे पब्लिश करना है। उसके बाद दोस्तों, अगर हम कट ऑफ की बात करें कि आखिर कितना सिर्फ स्कोर कितना है, इसका कट ऑफ कितना रह सकता है, तो दोस्तों अगर हम क्वेश्चंस की बात करें तो अगर आपके जनरल कैटेगरी से 105 से 110 के बीच में अगर क्वेश्चन आपके सही हैं बिल्कुल, तो यहाँ पर आप बिल्कुल फाइनल सिलेक्शन की स्टेज पर हो, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट स्टेज होगा वो होगा आपका टाइपिंग। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ स्कोर बता दिया। अगर आपका इतना क्वेश्चन सही है तो बिल्कुल आप अपनी टाइपिंग की जो तैयारी है वो स्टार्ट कर सकते हैं। साथ ही आपकी टाइपिंग कब कंडक्ट करवाई जाएगी, तो दोस्तों आज जैसे ही आपका रिज़ल्ट आएगा तो विद इन अ मंथ आपको टाइपिंग का जो शेड्यूल है वो मिल जाएगा। तो यानी अगर आपका रिज़ल्ट हालांकि आज आ जाता है या फिर कल या परसों अगर आपका रिज़ल्ट आ जाता है, तो आपका जो टाइपिंग का एग्ज़ाम है वो जून के पहले वीक में जारी स्टार्ट हो जाएगा। इन जून के फर्स्ट वीक में आपका टाइपिंग ले लिया जाएगा। तो अगर आप बिगिनर हैं और आपको अभी टाइपिंग बिल्कुल नहीं आती है तो बिल्कुल आप अपनी टाइपिंग की तैयारी स्टार्ट करें। टाइम वेस्ट नहीं करना है, बिकॉज़ ये आपका फाइनल स्टेज है। इसके बाद डायरेक्टली आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पर टाइम वेस्ट नहीं करना है आपको। अगर बिगिनर हो तो टाइपिंग नहीं आती तो बिल्कुल टाइपिंग की तैयारी स्टार्ट करें। रिज़ल्ट का वेट ना करें। रिज़ल्ट हालांकि आपका आज आ जाएगा रिज़ल्ट, या फिर हो सकता है 1 या 2 दिन में जारी हो जाए, बिकॉज रिज़ल्ट तो बिल्कुल तैयार है, सिर्फ उसे पब्लिश करना है। तो फिलहाल दोस्तों यही अपडेट था कि जो भी बच्चे जिनका स्कोर अच्छा है वो सभी रिज़ल्ट का वेट ना करें, अपनी टाइपिंग की तैयारी स्टार्ट करें। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए हमारा चैनल नतीजन ट्यूटर सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।